कभी कभार जब आप किसी घाती चीज या किसी दूसरे फर्क को छूते हैं तो आपको झटका क्यों लगता है आपके इर्द गिर्द की हर चीज और आपका जिसम भी एटम्स से बना है और हर एक एटम बर्ग की चार्ज शुदा जरा मुश्तमल होता है इसके मरकज या न्यूक्लियस में मस्बत चार्ज वाले जरि प्रोटॉन्स होते हैं जबकि न्यूक्लियस के गिर्द मदार में चक्कर लगा रहे होते हैं मनफी चार्ज के हामिल जरा इलेक्ट्रॉन एटंक से बने होने के आपके जिसम में भी चार्ज होता है मगर ये बरकी चार्ज आमतौर पर आपके जिस्म से माहौल में बह जाता है आपको किसी किस्म का एहसास हुए बगैर। इसके अलावा आपके जिले पर और हवा में मौजूद नमी इस बात को यकीनी बनाने में मदद करती है कि ये चार्ज एक हद से ज्यादा ना बढ़े लेकिन अगर ठंड और खुश्की हो तो आपके जिस्म और माहौल के दरमियान चार्ज का ये बहाव काम नहीं करता और फिर अगर मिसाल के तौर पर आप रबड़ के सोल वाले जूतों के साथ किसी कालीन पर चलते हैं तो हर कदम के साथ आपके जिस्म पर बर्फ की चार्ज बढ़ता जाता है क्योंकि ये रगड़ कालीन से इलेक्ट्रॉन्स की आपके जिस्म में मुंतकली और उनके वहां जमा होने का सबब बनती है रबड़ चूंकि एक इंसुलेटर है तो ये इलेक्ट्रॉन कालीन में वापस नहीं बह सकते यही चीज हम इस तजर्बे में देखते हैं इस धाती गोले के अंदर एक घूमता हुआ रबर बैंड इलेक्ट्रॉन खारिज करता है जिससे ये गोला बदकी तौर पर चार्ज हो जाता है और प्लास्टिक की इन तारों को हवा में बुलंद करने का सबब बनता है जब आपके जिसम पर मन चार्ज जमा हो जाता है तो आपके जिसम के बालों के साथ भी ऐसा ही होता है और ऐसे में अगर आपका जिसम किसी मुखालिफ चार्ज के हामिल किसी चीज मादे या फर्द के करीब आता है तो ये अचानक डिस्चार्ज होता है ऐसी सूरत में पैंतीस हजार वोल्ट तक आपके से गुजरते हैं और एक नाखुशवार लेकिन बेजर बिजली के झटके का सब तो इससे बचा कैसे जा सकता है इस बात को यकीनी बनाएं कि आपके घर या दफ्तर में हवा बहुत ज्यादा खुश्क ना हो बाकायदगी से अपनी जिल्द पर मॉइस्चराइजर लगाएं, चमड़े के सोल वाले जूते पहने और ऐसे कपड़े पहने जो कुदरती रेशों जैसे कपास वगैरह ऐसी बने हों ये तमाम इकदाम आपको ऐसे झटकों से बचा सकते हैं